आज इस वीडियो में आप लोगों को सीपीयू फैन मदरबोर्ड में सेट करने का सही तरीका दिखाने वाला हूँ। देखिए दोस्तों, ये सीपीयू का कूलिंग फैन है। ये हीट सिंक है। हीट सिंक के अंदर और हीट सिंक के ऊपर थर्मल पेस्ट ऑलरेडी लगा हुआ है। देखिए दोस्तों, ये सीपीयू कूलिंग फैन है। इसमें देखिए 4 लेग है। देखिए दोस्तों, ये वाइट वाला चेरा नीडल है, उसके अंदर एक ब्लैक वाला नीडल है। जब सीपीयू फैन लॉक हो जाएगा तो ये ब्लैक वाला और वाइट वाला दोनों नीडल मदरबोर्ड का जो होल है उससे बाहर आ जाएगा। आप दोस्तों देखिए, मदरबोर्ड में जो 1 2 3 4 होल है, इस होल में ये प्रोसेसर का जो कूलिंग फैन है उसका लेग घुस जाएगा। अब मैं दोस्तों सेट कर देती हूँ। देखिए दोस्तों, होल में लेग सेट हो रहा है। देखिए दोस्तों, देखिए अब मैं इसको प्रेस कर रहा हूँ। देखिए दोस्तों, देखिए दोस्तों, प्रेस करके लगाना पड़ेगा। देखिए उल्टो साइड में देखिए दोस्तों, देखिए ये ब्लैक वाला नीडल बाहर आ गया, वाइट वाला नीडल भी बाहर आ गया। फैन लॉक हो गया, फैन ठीक से लॉक हो गया। देखिए दोस्तों, ये सीपीयू कूलिंग फैन का जो पावर कनेक्टर है, ये पावर कनेक्टर को मदरबोर्ड में जो 4 पिन वाला कनेक्टर है, इसमें सीपीयू फैन लेबल लिखा हुआ है, इसमें कनेक्ट करना पड़ेगा। मैं कनेक्ट कर देता हूँ। देखिए दोस्तों, सीपीयू फैन मदरबोर्ड के ऊपर सही तरीके से सेट हो गया, लॉक हो गया। मैं सीपीयू फैन को पकड़कर मदरबोर्ड को हिला रहा हूँ, कुछ प्रॉब्लम नहीं हो रहा है। इसका मतलब है सीपीयू फैन सही तरीके से मदरबोर्ड में सेट हो गया और लॉक हो गया।